शंकर जी, आपका फोन बज रहा है, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए। हेलो मिस्टर शंकर, प्लीज पिक अप द कॉल। शंकर जी, आपसे किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है, इसलिए आपसे निवेदन है शंकर जी, बिना टाइम गवाए सबसे पहले आप अपना फोन उठा लीजिए। किसी को आपसे बहुत ही जरूरी बात करना है, इसलिए कोई आपको बार बार फोन कर रहा है। मिस्टर शंकर, प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।